हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आपको पता ही होगा कि जो टाटा अल्ट्रोज में एक प्रॉब्लम लेफ्ट साइड से जो आवाज़ आती है, तो अभी मैं ऐसे स्टीप वाले एरियाज़ में चल रहा हूँ, हिली एरियाज़ में चल रहा हूँ, तो मुझे ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा इरिटेट कर रही है। मैं आपको खुद सुनाता हूँ, एसी ऑफ कर देता हूँ, आप सुनिएगा जैसे मैं एक्सीलेटर में पाँव रखूँगा। ये देखिए, एक्सीलेटर में पाँव अभी छोड़ा हूँ तो नहीं आ रही आवाज़, अब फिर रखता हूँ ना, सुने होंगे आप। फिर छोड़ा, ये देखिए लेफ्ट साइड से आती है ये। तो रिक्वेस्ट है टाटा मोटर से कि प्लीज़ ये टाटा अल्ट्रोज की जितनी भी एन ए पेट्रोल कार हैं, जितने भी यूज़र्स हैं, सबको ये प्रॉब्लम है, प्लीज़ फिक्स करें। बिकॉज बहुत प्रीमियम कार में बैठ के ऐसे एकदम इरिटेट फील होता है ना, ये सब जो नॉइज़ आती है। बिकॉज कई बार क्या होता है, हम गाना नहीं प्ले कर रहे होते हैं या कहीं टावर नहीं रहता है तो अपन गाना नहीं प्ले करते, तो ऐसा होता है। फिर से आप सुन सकते हैं, फिर छोड़ता हूँ ना, तो एकदम स्मूथ। अब जैसे फिर प्रेस करूँगा, अगर आपको नहीं सुनाई दे रही आवाज़ तो प्लीज़ यूज़ ईयरफोन, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। इट्स अ काइंड रिक्वेस्ट टू टाटा मोटर्स, प्लीज़ इस प्रॉब्लम को सॉल्व करें जल्दी से जल्दी। मेरी कार की तो कर ही दो भाई, जल्दी से कर दो भाई। टाटा मोटर्स का रिक्वेस्ट है, ह्यूज रिक्वेस्ट। एंड ये वीडियो को काफ़ी शेयर करिए कि पूरा वायरल हो जाए। जितने भी यूज़र्स हैं टाटा अल्ट्रोज के, सब इसको रिपोस्ट करिए। क्या है तो टाटा मोटर्स तक ज़्यादा अच्छे से बात पहुँचेगी एंड जल्दी प्रॉब्लम फिक्स होगी। थैंक यू गाइस। क्या बेकार साउंड आ रहा है भाई लेफ्ट साइड से, हल्का बहुत हल्का, बेकार। एकदम बेकार है पापा। यही एक प्रॉब्लम बस, बाकी तो सब बढ़िया है। दूसरी ले लेते हैं, इसको बेच देते हैं। दूसरी टर्बो में नहीं है मेरे ख्याल से, डीजल और टर्बो। एन ए पेट्रोल कोई भी लेंगे, सब में प्रॉब्लम है। जल्दी से फिक्स करो टाटा मोटर्स। क्या मतलब, अपने जितने भी यूज़र्स हैं उनको आप खो दोगे फ्यूचर में। तो जल्दी से अगर आप प्रॉब्लम सॉल्व कर दोगे तो सब खरीदना चाहेंगे, फिर उसके बाद सोल्यूशन नहीं निकलेगा तो क्या मतलब। 2020 में लॉन्च हुई थी, अब 1.5 साल होने को है। थैंक यू।